बच्चों में होने वाली खांसी को रोकने के लिए आप ये उपाय आसानी से कर सकते हैं। बच्चों में खांसी बहुत फैल रही है, जिसके कारण उनके कफ बलगम जम रहा है। इसका आपके घर में उपाय है गुड़। बच्चों को गुड़ का सेवन कराएं, या जो 5 साल से बड़े बच्चे हैं उनको आप शहद का भी सेवन करवा सकते हैं, क्योंकि गुड़ के अंदर फास्फोरस आता है और फास्फोरस की कमी के कारण ही बच्चों में कफ की समस्या उत्पन्न होती है। और रात को सोने से पहले उनको हल्दी वाला दूध जरूर पिलाएं, जिससे उनकी खांसी की समस्या का निवारण हो जाएगा।